एक लड़की और उसकी माँ को दो बेसहारा चिड़िया के बच्चे मिले, लेकिन उनमें से एक पहले ही मर चुका था। उन्होंने बची हुई चिड़िया को बचाने का फैसला किया और उसे अपने घर ले आए। उन्होंने मक्खियाँ पकड़कर चिड़िया को खिलाई और उसके लिए एक साधारण सा घोंसला बनाया। उनकी पालतू बिल्ली भी चिड़िया की देखभाल में मदद करने लगी। बिल्ली जमीन पर छोटे कीड़े ढूंढ कर लाती और कभी कभी पानी की टंकी से मक्खियाँ पकड़कर मालिक को देती ताकि वह चिड़िया को खिला सके। मदद करने के लिए बिल्ली पेड़ों पर भी चढ़ जाती और वहाँ से खाने की चीजें ढूंढती। एक बार बिल्ली इतनी उत्साहित हो गई कि जल्दी से घर की ओर दौड़ने लगी और दरवाजे पर ठोकर खा गई। जब उसने प्लेट पर रखी इतनी बड़ी मछली देखी तो वह समझ नहीं पाई कि उसे कैसे संभालना है और मछली देखकर डर भी गई। मालिक और बिल्ली की सावधानी पूर्वक देखभाल से चिड़िया के धीरे धीरे पंख आने लगे और आखिरकार वह उड़ने के काबिल हो गई। अगर आपको भी बेजुबान जानवरों से प्यार है तो एक लाइक करें।